अगर आपका बच्चा रात भर खांसी की वजह से सो नहीं पा रहा है और उसे बार बार खांसी हो रही है, वो डिस्टर्ब हो रहा है, तो 6 बातों का ध्यान आपको रखना है। पहली बात, रूम के अंदर नमी होनी चाहिए। आप रूम में स्टीम लगाकर यानी स्टीमर लगाकर छोड़ सकते हैं, जिससे रूम में नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन रहता है। दूसरी चीज, आप बच्चे को एलिवेटेड पोजीशन में सुलाएं। बच्चे के नीचे, सर के नीचे तकिया लगाएं, जिससे कि बच्चे का म्यूकस छाती पर ही रहे, ऊपर तक ना आए, जिससे बच्चे को सोने में दिक्कत ना हो। तीसरी चीज, आपको बच्चे की छाती पर सरसों का तेल मलना है। बच्चे के तलवे पर सरसों का तेल लगाएं, जिससे कि बच्चे को आराम पहुंचे और वो आराम से सोए। चौथी चीज आपको करनी है, बच्चे का गला ड्राई नहीं होना चाहिए, उसको कुछ ना कुछ लिक्विड देते रहें। अगर बच्चे का गला ड्राई हो रहा है तो आप उसे गुनगुना पानी दे सकते हैं। और बाकी आप, अगर आपका बेटा या बेटी 1 साल से ऊपर है तो आप उसे शहद में थोड़ा सा अदरक दे सकते हैं, जिससे बच्चे को काफी आराम होता है, खांसी में काफी रिलैक्स मिलता है। ये सारी चीजें करने के बाद भी आपके बच्चे को दिक्कत हो रही है तो आप उसे डॉक्टर के पास जरूर ले जाएं।